भोसड़ी के खूब मौज कर रहे थे ना। हमारे साथ सिर्फ यही घर था, वो भी पलट गया। हमको हेल्प करो। माय हाउस। हेलो हल्क, हमारा घर पलट गया। दूसरा घर बनने के लिए जल्दी सामान लेकर आओ।
A few moments later. Let's go. Oh my gosh! Ah! Help! Help! Help me! मेरे नाम का बस यही मिट्टी का घर था, वो भी हवा ने टुटा दिया। मैं कहाँ रहूंगा? मेरा घर। अरे हमारे बापू क्यों रो रहे हैं? अरे हो बापू, क्या हो गया? क्या बताएं हाल बेटा, मेरा तो घर ही टूटा दिया हवा ने। अरे बापू टेंशन मत लो, मैं अब भी जाके घर बनाने की सामान लेके आता हूँ। चलता हूँ अभी तुम्हें। अच्छा ठीक है बेटा, बहुत शुक्रिया।